क्या आपको पता है शवाबी की बायो प्लस जिन नंबर 5 नज़ला और ज़ुकाम के लिए बहुत ही मुफीद साबित होती है। जब नज़ला और ज़ुकाम का हमला शिद्दत इख्तियार कर जाता है तो इसका असर नाक, हलक और हवा की नालियों पर पड़ता है। मुस्तकिल नाक और हलक से नज़ला ज़ुकाम की रतूबत का इखराज होकर बगलमी झिल्ली में सोजिश और वरम हो जाता है। सर में दर्द, बुखार, जबान पर सफ़ेद और भूरी रंगत नजर आती है। ये दवा दवाई नज़ला ज़ुकाम और इसमें होने वाले ज़मनी असरात के लिए एक कामयाब दवा है। तरीका इस्तेमाल आप जान ले। सुबह, दोपहर, शाम 2 गोलियां चूस ले। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।